मुरलीधर कुमार इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। ये होम थिएटर जो रिपेयर होने के लिए आया हुआ है संतोष कंपनी का है और इसका मॉडल नंबर देख लीजिए SNT4941। ये है मॉडल नंबर इसका। इसमें लाइट जो है आता है, बट ये जो है नहीं इसका बूफर नहीं इसका स्पीकर किस नहीं बजता है और कस्टमर ने इसको रिपेयर करने के लिए दिया हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं इसमें क्या क्या फॉल्ट आ सकता है। तो सबसे पहले इसमें जो है लाइट ऑन कर देते हैं। तो इसमें लाइट दे रखे हैं, यहाँ पे लाइट दे रखे हैं, डिस्प्ले में भी लाइट आ गया है। बस इसका बेस भी फुल कर दिए हैं, सभी वॉल्यूम हमारा फुल है, बट इसमें कोई सा आवाज़ भी नहीं है। चलिए किट से ही प्रॉब्लम होता है, किट से खोल कर देख चेक कर लेते हैं इसमें क्या क्या फॉल्ट है। तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटा दिखेगा उसको दबा दीजिए। चलिए इसको पीछे साइड घुमा लेते हैं। और इसको खोल रखे हैं, तो इसको ओपन कर लेते हैं। खोल रखे हैं, बट इसका जो है कुछ नहीं बज रहा है। चलिए इसको देख लेते हैं क्या क्या फॉल्ट आ सकता है। चलिए लाइन दे रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसका जो है आईसी का हमिंग चेक कर लेते हैं। आईसी में हमिंग आ रहा है या नहीं आ रहा है। 1 पे जो इनपुट लेता है वहाँ पे हमिंग आता है। चलिए 1 पे चेक कर लेते हैं। इस तरह से चिमटा पकड़ना है और 1 पे चेक करना है सटा के। देखिए हमिंग आ रहा है, इसका मतलब आईसी सही है। फिर दूसरा को चेक कर लेते हैं, आईसी हम सही है। फिर इसका तीनों आईसी जो है बिल्कुल सही है, कोई तरह की दिक्कत नहीं है आईसी में। और एक चीज़ देख लीजिए, 4 नंबर पिन पे जो है यहाँ पे 4 नंबर लग रहा है। यहाँ पे रजिस्टेंस जो है जला हुआ है, यहाँ पे ये 2 रजिस्टेंस जो है जला हुआ है। और तो कोई तरह का दिक्कत ही नहीं है। चलिए रजिस्टेंस को भी हम चेंज कर लेंगे, ये रजिस्टेंस को हम भी चेंज कर लेंगे। और एक चीज़ है दोस्तों कि यहाँ पे कनेक्टर जो है 1 2 3 4 नंबर जो है डायरेक्ट आता है स्पीकर के लिए, आउटपुट के लिए यहाँ से आता है। 4 नंबर पिन स्पीकर के आउटपुट निकलता है। यही रजिस्टेंस जला हुआ है, यहाँ से यहाँ पे जम रजिस्टेंस लगा होता है। तो ये रजिस्टेंस लगाने के कारण यही है कि ये आईसी को जो है बचाता है, यही कारण है। और बहुत सारे में ये रजिस्टेंस नहीं लगाता है, उसमें रजिस्टेंस दिया हुआ है, बहुत सेफ्टी है इसमें। तो यही इसका ये है कि इसका फ्यूज का काम करता है ये रेजिस्टेंस, इसी कारण से हम इसको लगा रखे हैं। और ये जो है डायरेक्ट भी दे सकते हैं, इस पर कोई तरह की दिक्कत नहीं है। चलिए तो ये रेजिस्टेंस को चेंज कर लेंगे। और एक चीज़ इसमें देखिए, कस्टमर ने इसको छेड़छाड़ किया हुआ है। यहाँ पे ये जो है कनेक्टर, ये जो कनेक्टर है ये स्पीकर के आउटपुट के लिए है, यहाँ से आउटपुट होता है स्पीकर का। तो ये जो यही कनेक्टर जो है यहाँ पे लगा दिया है, यहाँ पे लगा दिया है। यहाँ पे इन लेना चाहिए, कस्टमर ने इसको पूरा तरह से छेड़छाड़ किया हुआ है, कनेक्टर को इधर उधर लगा दिया है। यहाँ पे इनपुट लेता है, ये जो इनपुट ये आया हुआ है वॉल्यूम से डायरेक्ट, तो ये यहाँ पे रहना चाहिए और ये यहाँ पे रहना चाहिए। तो छेड़छाड़ किया हुआ। चलिए इसको भी चेंज कर लेते हैं। ये कनेक्टर इनपुट का है और ये आउटपुट स्पीकर का है। ये कनेक्टर जो यहाँ पे लगेगा और ये कनेक्टर जो इनपुट वाला यहाँ लगेगा। हमिंग देखिए आ रहा है, अब इसमें हमिंग आने लगा है, अब यहाँ इनपुट ले रहा है। तो इसमें पूरा तरह से छेड़छाड़ किया हुआ था। तो और रेजिस्टेंस को भी हम चेंज कर लेंगे और ये साउंड देगा। तो इसमें रेजिस्टेंस लगाना होगा, तो इसमें ये 2 रेजिस्टेंस लगा देंगे, यही फ्यूज का काम करेगा। चलिए इसमें लगा लेते हैं। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस जो है सोल्डिंग कर दिए हैं। अब ये पूरा तरह से ओके हो गया है। अब ये लाइन देके दिखा देते हैं। अब इसमें देखिए हमिंग भी आ रहा है और यहाँ पे स्पीकर वाला भी जो है कनेक्ट कर दिए हैं। अब इसमें कोई तरह की दिक्कत नहीं है, स्पीकर में भी आ रहा है। अब आगे वाला फेस भी दिखा देते हैं। यहाँ पे देखिए बत्ती जल गया है, ये बत्ती भी नहीं जल रहा था, तो इसमें भी फॉल्ट था, तो इसको भी ठीक किए हैं। तो इसमें चलिए एफएम स्टार्ट कर देते हैं इसमें।
तो ये जो है ठीक हो गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।